नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है देविंद्र और मैं आज आपको वीएमसी मशीन के बारे में बताना चाहता हूँ। ये सिनेमैटिक कंट्रोल है। वीएमसी मशीन में वर्टिकल मिलिंग मशीन होती है। इसमें वर्टिकल डायरेक्शन में टूल मूव करता है और बेड एक्स और वाई एक्सिस में मूव करती है। इसमें दरअसल 3 एक्सिस होती हैं और इसमें अलग अलग प्रकार के आप टूल सेट कर सकते हैं कि अलग अलग मशीन में कम से कम 12 मैगज़ीन होती हैं, 20 मैगज़ीन होती है, 24 भी मैगज़ीन होती हैं और अच्छी क्वालिटी के आप वर्कपीस बना सकते हैं। ये वर्टिकल मिलिंग मशीन की आपको वीडियो दिखा रहा हूँ। इस मशीन में आपका कैम कैस्टर बन रहा है। और मैं आपको कैम कैस्टर की इमेज दिखा देता हूँ, मतलब प्रोडक्ट दिखा देता हूँ। ये रहा कैम कैस्टर। इसमें दरअसल आपके ये 4 मोड हैं: जॉब मोड, एमडीआई सिंगल मोड और ऑटो मोड होते हैं। जॉब मोड में क्या क्या कर सकते हैं आप? जॉब मोड में आप एक्स वाई जेड एक्सिस में आप अपने एक्सिस को मूव कर सकते हैं। एमडीआई मोड में आप दरअसल क्या क्या कर सकते हैं? एमडीआई मोड में आप स्पिंडल स्टार्ट कर सकते हैं और उसे अपना आरपीएम दे सकते हैं, कौन से आरपीएम में स्पिंडल को चलाना है। सिंगल मोड क्या होता है? अगर आपने कोई भी प्रोग्राम सेव कर रखा है, अगर उसे चलाना है तो आप उसे सिंगल मोड पे उसे चला सकते हो। एक एक स्टेप बाय स्टेप चलेगा। ऑटो मोड में क्या होता है? आपका जो सेव प्रोग्राम होता है, ऑटो मोड में जो आपका सेव प्रोग्राम होता है, आप उसकी प्रोडक्शन निकाल सकते हो।